हेलो फ्रेंड, मैं डॉक्टर जितेंद्र मोहन भट्टा जौनपुर। आज हम लोग ट्यूबरकुलिनम 10,000 या 1 लाख पोटेंसी की दवा के बारे में डॉक्टर ईबी नैस के लीडर्स नैस बुक के होम्योपैथिक सिम्टम के बारे में डिस्कस कर रहे हैं। यह खाना बदोशों की दवा है। ऐसे व्यक्ति जो किसी एक स्थान पर अधिक दिनों तक नहीं रहते हैं तथा इधर उधर घूमते फिरते हैं। लक्षण अंग अंग में तथा संधियों में घूमने वाला दर्द, शरीर के अंग हिलाने डुलाने पर कड़े और अकड़े हुए महसूस होते हैं। खड़े होते ही रोगी का दर्द बढ़ जाता है, लेकिन इधर उधर हिलने तथा टहलने पर दर्द हट जाता है। रोगी को खुली हवा में घूमने की प्रबल इच्छा होती है। वह अपने कमरे की खिड़कियां और दरवाजे भी खोल कर रखना चाहता है तथा रोज हवा में घुड़सवारी करना पसंद करता है। कैसे रोग बढ़ता है? मामूली सी ठंड लग जाने पर भी रोगी को नया जुकाम या सर्दी धर दबाती। पहला जुकाम ठीक होने नहीं पाता है कि नया जुकाम शुरू हो जाता है। स्वस्थ रहने पर भी रोगी शरीर से दुबला दिखाई देता है। उसे बहुत भूख लगती तथा भूख के कारण वह अक्सर रात में उठकर भोजन करता। टीबी बाएं फेफड़े के ऊपरी भाग के भीतर से पीठ तक दर्द होता। फेफड़े में दर्द, सीने में दर्द, खांसने से दर्द, कफ ज़्यादा निकलता है। इसमें ब्राइनिया 200, फास्फोरस 200 बारी बारी से 5 बूंद 1 गिलास बॉयल्ड गुनगुना पानी में आधे घंटे पे देने से बहुत जल्दी लाभ हो जाता है। उसमें काली कार्ब 200 भी बहुत अच्छी दवा काम करती। नेट्रम सल्फ 200, सुबह 5 बजे से 7 बजे तक खांसी कफ निकलना, जाड़ा दे के बुखार में बहुत अच्छा फ़ायदा होता है। अगर बुखार रहे तो खाना 1 दिन दूध चाय बतासा पानी उबाला ले। तीसरे दिन से 24 घंटा परहेज कर ले। तीसरे दिन से दूध चाय बतासा, दाल रोटी, लौकी, नेनुआ, कोहड़ा, बिना मसाले की सब्जी 1 हफ्ता खाने से, पानी 20 गिलास हर घंटे पे गुड़ खा के पीने से बहुत जल्दी ताकत बढ़ जाती। चाइना अर्थ 30 और स्टाक्स 200, आर्सेनिक अल्बा 200, एकोनाइट 30 और इपिकाक 30 बारी बारी से देने से भी बुखार, खांसी, सर्दी, जुकाम, जाड़ा, मलेरिया, बुखार ठीक हो जाता है। ब्राइनिया 30 या 200 और यूप्टोरियम 30 या 200 देने से बदन में दर्द, बदन टूटने का दर्द, असह्य पीड़ा में भी बहुत जल्दी फ़ायदा होने लगता है। रोग के लक्षण हमेशा बदलते रहते हैं। वे एकाएक पैदा होते हैं और एकाएक ही गायब भी हो जाते हैं। एक युवा स्त्री तालु मूल बढ़ जाने, टॉन्सिल बढ़ जाने के विकार से ग्रस्त थी तथा मासिक धर्म भी उसे ठीक समय पर नहीं होता था। वह धीरे धीरे पीली, कमज़ोर और दुबली होती जा रही थी तथा शारीरिक मेहनत न करने पर भी उसकी सांस फूल जाती थी। पल्साटिला 200 का प्रयोग करने से रोगिणी के 2 बार मासिक धर्म हुआ। कई महीनों का अंतर डाल कर मासिक धर्म पुनः हुआ।
और फिर बंद हो गया। जब अन्य दवाओं से लाभ नहीं हुआ तब मैंने ट्यूबरकुलिनम 1000 या 10,000 नंबर एस की एक खुराक दी। इससे उसे समय पर मासिक धर्म होने लगा और वह स्कूल भी जाने लगी। इस लड़की की बड़ी बहन कई वर्ष पूर्व टीबी रोग से मर गई थी। टीबी रोग एक बार मैं अपनी पुत्री से मिलने गया था। वहाँ मेरी भेंट एक होम्योपैथ से हुई जिसने मेरी पुस्तक पढ़ी थी। उसने मुझसे यह विचित्र रोगी देखने का अनुरोध किया। उसने कहा कि एलोपैथ चिकित्सकों ने इस गरीब रोगी को लाइलाज कहकर छोड़ दिया था तथा अब मैं इसका इलाज कर रहा हूँ। ऐसा पैसे का सवाल न होने के कारण मैं रोगी को देखने के लिए तैयार हो गया। यह रोगी 7 महीने से का एक शिशु था। इस शिशु का माथा बहुत बड़ा था, आंखें बाहर निकल आई थी और ऊपर की ओर चढ़ी रहती थी। शिशु किसी भी चीज़ को या व्यक्ति को नहीं पहचानता था। वह लगातार कराहता रहता था और गों गों की आवाज़ किया करता था। पारिवारिक इतिहास मालूम करने पर पता चला कि शिशु की माँ की कई बहनें यक्ष्मा रोग से मर चुकी थी। उस डॉक्टर से सलाह कर मैंने शिशु के ट्यूबरकुलिनम 10,000 नंबर और वनियम 1000 नंबर की एक खुराक दी और उसे प्रभाव की प्रतीक्षा करने के लिए कहकर चला आया। घर वापस लौटने के कुछ समय के बाद मुझे उस डॉक्टर का एक पत्र मिला जिसमें उसने लिखा था कि इस औषधि से शिशु को बहुत फ़ायदा हुआ तथा उसके रोग का बढ़ना भी रुक गया। यही नहीं, माथा पहले से छोटा होता जा रहा था। साथ ही उसने दवा की ऊंची पोटेंसी भेजने का अनुरोध भी किया था। लगभग 1 वर्ष पूर्व सेनेका फॉल्स, न्यूयॉर्क से फेफड़े के कष्ट से पीड़ित एक रोगिणी मेरे पास लाई गई। वह रोगिणी पिछले 4 वर्षों से एलोपैथिक इलाज करा रही थी। वह हर गर्मी के मौसम में रोगिणी फेफड़े के रोगों के डॉक्टर लूमिस के एडिरोनडेक्स स्थित आरोग्य सदन में चली जाया करती थी। मैंने पहले उसे सल्फर सीएम की 2 खुराकें दी, फिर ट्यूबरकुलिनम सीएम की 1 खुराक दे दी। इससे रोगी की हालत इतनी सुधर गई कि उसे देखकर यह नहीं कहा जा सकता था कि वह क्षय रोग से पीड़ित। धन्यवाद दोस्तों।